أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. ابھی آپ نے غیر رسمی لیکچر دیا، رسمی لیکچر بھی لے لیں. سورہ ہے، کون سی سورہ ہے؟ آپ کا غلط ہو گیا، زبر ہو گیا نا، جمعہ. پہلے آپ نے جمعہ آ کر نہیں، صحیح ہو گیا. تو آیت نمبر 8 سے پڑھیں گے، نہیں آیت نمبر 8 پڑھ لی تھی، آیت نمبر 9 ہے جس کی وجہ سے اس سورہ کا نام جمعہ پڑا. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لا چکے ہو، اذا جب نودیا پکارا جائے، ندا سے ہے، جانا پہچانا لفظ ہے آپ کا، نادیا جو آپ نام رکھتے ہیں وہ بھی یہی ہوتا ہے، پکارنے والی. ہاں، لِلصَّلَاتِ، نماز کے لیے، مِن یومِ الجُمُعَاتِ، دیکھا جُمُعَاتِ، اس دن جو جمعہ کا دن ہے، جو جمع کرنے کا دن ہے، فَاسْعَوْا، دوڑو، سعی کرو، یعنی کہ پوری کوشش کرو، الٰ ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف، وَذَرُوا الْبَيْعَ، اور تجارت چھوڑ دو. اے ایمان والو، جب تمہیں جمعے کی نماز کے لیے جمعے کے دن میں پکارا جائے تو اللہ کی یاد کی طرف دوڑو اور تجارت کو چھوڑ دو. کام کاج چھوڑو اور جا کر نماز ادا کرو. آپ کو پتا ہے جمعے کی دو اذانیں ہوتی ہیں، اور خاص اذان مراد نہیں ہے، وقت ہو جائے. اب تو گھڑیاں ہیں، آپ کو پتا ہے کہ اتنے بجے اگر میں نکلوں گا، لیٹ سپوز 11 بجے میں گھر پہنچوں گا، تو نہا دھو کر میں ٹائم پہ جمعے پہ پہنچ سکتا ہوں. تو آپ 11 کے بھی 11:45 ہی نکل جائیں گھر کے لیے. یہ نہیں کہ اچھا ابھی جاتے ہیں، ابھی تو ٹائم ہے، ابھی تو. اور پھر کیا ہوتا ہے، گھر آ کر کپڑے پہنے اور دوڑے دوڑے گئے اور خالی 2 رکعتیں پڑھ کے گھر آ گئے. جمعے کا اصل خاصہ تو جمعے کا خطبہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اذان سے پہلے مسجد میں آ جاتے ہیں جمعے کے دن، ان کے لیے اونٹ صدقہ کرنے کا اجر، جو اذان کے بعد آتے ہیں ان کے لیے گائے، جو اس سے بھی تھوڑا بعد آتے ہیں ان کے لیے بکری، اس سے لیٹ آنے والوں کے لیے ایک انڈا صدقہ کرنے کا اجر ہے. اور پھر خطبہ شروع ہو جاتا ہے. جب خطبہ شروع ہوتا ہے تو فرشتے بھی رجسٹر بند کر دیتے ہیں اور خطبہ سننے لگ جاتے ہیں. حدیث ہے، بالکل اتھینٹک. آپ نے کہا جب خطبہ آغاز کر دیتے ہیں نا امام، تو وہ بند کر دیتے ہیں رجسٹر فرشتے اور خطبہ سننے لگ جاتے ہیں. ان کی یہی ڈیوٹی ہے. اس کے بعد آنے والوں کا نام نہیں لگتا لسٹ میں اٹینڈنس نہیں آتی. لیٹ کمرز کی اٹینڈنس ہوتی ہے، کالجوں میں بھی نہیں ہوتی، وہی بات ہے. تو پھر جب جانا ہی ہے تو اب سوچیں، یہ ان کی بات ہے جو خطبے میں شروع ہونے کے بعد آئے. تو جو آئے ہی اس وقت جب نماز کھڑی ہو گئی تھی، تو 1 رکعت امام صاحب کے ساتھ پڑھی اور 1 بغیر امام صاحب کے پڑھی، تو یہ اتنا احسان بھی کیا کرنا، ظہر ہی پڑھ لو گھر. تو یہ بڑی بیکار بات ہے. اس پر بھی بات کرتے ہیں. ذالکم، یہ خیرن، بہتر ہے، لکم، تمہارے لیے، تم تعلمون، اگر تم جان لو، تمہارے حق میں یہ اچھا ہے اگر تم جان لو. کیا جان لو جی؟ کاروبار مت کرو اس وقت، اس وقت اٹھ کر نماز جمعہ ادا. انسان سوچتا ہے نا میرے کاروبار کا نقصان ہو جائے گا، بعض وقت خیال آ جاتا ہے، کوئی گاہک ہی بڑا آ گیا، یا کوئی آپ کو فون کر کے کہہ رہا ہے کہ مجھے 100 پیس چاہیے جو بھی آپ بیچ رہے ہیں، اور میں نے لینا ہی اس ٹائم ہے، تو انسان کے دل میں لالچ تو آتا ہے، فطرت ہے. لیکن اس وقت چننا کیا چاہیے؟ دین. یہ چیز میں نے عربوں میں دیکھی، یہ میں نے غیر عربوں میں ابھی تک کبھی نہیں کہیں نہیں دیکھی. تو ہم حرم، جب حج کے لیے اللہ نے توفیق دی اور ہم گئے ہوئے تھے، تو حرم کے اپوزٹ سڑک کراس کر کے دکان تھی، تو ایک بیگ خریدنا تھا. تو بیگ ہم پسند کر کیے، قیمت بھی ہو گئی، میرے میاں نے پیسے ان کے ہاتھ میں ایسے کیے اور ادھر اذان ہو گئی. تو ینگ لڑکا تھا، اس نے ایسے چادر ڈال دی، عرب تھا، تو کہنے لگا حاجی صلاح، حاجی صلاح. میرے میاں کے ہاتھ میں پیسے تھے، یہ نہیں ان کا تھا کہ اب نکال لیے، وہ حاجی صلاح، حاجی صلاح. وہ گیا، پھر ہم بھی چلے گئے، نماز پڑھی، نماز کے بعد واپس آئے، بیگ وہیں کاؤنٹر پر پڑا تھا، پیسے دیے، بیگ لے لیے. یہ اللہ بتا دے، ایسا تقویٰ پیدا کرو. ٹھیک ہے، اب اس میں یہ بات آ جاتی ہے، آگے پہلے اگلی آیت پڑھ لیں پھر بات کرتے ہیں. فائزات، پھر جب قضیت پوری ہو جائے، الصلاۃ، نماز، جب نماز ادا کر لو، فام تشیرو، پھیل جاؤ، فی الارض، زمین میں، وابتغوا، تلاش کرو، من فضل اللہ، اللہ کا فضل. جب تم نماز ادا کر چکو تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی کہ اپنا رزق کرو، اپنے کاروبار چلاؤ، کوئی پابندی نہیں ہے. واذکر اللہ، ذکر کرو اللہ کا کثیرن، بہت، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ. اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرو تاکہ تم فلاح پاؤ.
पहली बात तो यह है कि अल्लाह का हम पर एक फजल है बहुत बड़ा, बहुत सारे फजल है, उनमें से एक फजल ये है कि हमें अल्लाह ने जुम्मा का दिन दिया और उसके साथ रियायतें दे दी। जैसे यहूद को सख्त मिला और सबके साथ पाबंदी क्या थी, कोई काम नहीं करना, यहां तक सख्ती कर दी थी, ये ग्रेजुअल हुआ लेकिन हो गई कि खाना भी जुम्मे के दिन बना के रखो, खा सकते हो पका नहीं सकते, ना तुम काम करोगे, अल्फाज हैं ये जो टेन कमेंडमेंट्स है उसके अल्फाज है कि सब्त के दिन ना तुम काम करोगे, ना तुम्हारा जानवर काम करेगा, ना तुम्हारा मेहमान काम करेगा, ना तुम्हारा गुलाम काम करेगा, कोई काम नहीं। ये नहीं कि मुलाजिम से पकवा लो, नहीं, एक दिन पहले खाना भी पका के रखो, ये शिद्दत थी, सख्त सख्त पाबंदी। लेकिन हमें अल्लाह ने ये पाबंदी नहीं दी, अल्लाह ने कहा सब कुछ पकाओ खाओ काम करो, जुम्मे का वक्त शुरू होने से जुम्मे का वक्त खत्म होने तक अपने सारे कारोबार मुअत्तल कर दो और जाकर नमाज जुम्मा अदा करो, खुतबा सुनो, मस्जिद में रहो, टाइम गुजारो, क्वालिटी टाइम। और उसके बाद जब नमाज जुम्मा खत्म हो जाए फिर निकलो जाओ अपने काम शुरू करो, यानी दिन के 4-5 घंटे। आप अगर इस बात को समझे तो आप देखेंगे सब कुछ बंद बुंद करके अपने काम पर सुबह गए, हमारे तो खैर सुबह ही 12 बजे अब होती है ना, लेकिन एक नॉर्मल जो जिंदगी है, फजर के साथ उठे, काम शुरू किए, 7-8 बजे काम पर चले गए, 11-11:30 काम बंद करके घर आ जाए, नहाए धोए, फ्रेश अप हो, बच्चों को पकड़े, बीवियों को ले चले जाए मस्जिदों। अब आपने वहां से जाहरी बात है निकलना है 2 बजे 2:15 बजे, घर 2:30 बजे पहुंचना, आराम से दोपहर का खाना खाएं, थोड़ा सा आराम फरमाएं, और फिर 4 बजे 3 बजे 3:30 बजे अपनी सहूलत के मुताबिक चले जाए अपने कामों पर आजाद। तो ये 3-4 घंटे जो है ये हमारा एक वीकली इवेंट है, जिस तरह ईद हमारा वीकली इवेंट है। तो जुम्मे को कहा नहीं गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जुम्मा हमारा ईद का दिन है, तो क्या ईद है, यही तो ईद है। खाना अच्छा बनाओ, कपड़े अच्छे पहनो, सारी फैमिली वीक में एक दफा तो इकट्ठी हो, अब्बा की अपनी रूटीन है, अम्मा की अपनी रूटीन है, बच्चों के अपने स्कूल है, तो एक दिन फैमिली इकट्ठी हो, इकट्ठे नहाए धोए, टाइम पर तैयार हो, इकट्ठे ट्रैवल करें, बेशक वो 4 कदम का ट्रैवल है या 10 कदम का है या गाड़ी पर जा रहे हैं। बाज लोग जाते हैं ऐसी मस्जिद में जहां ज्यादा अच्छा इंतजाम है, कोई हरज नहीं, गए वहां पर नमाज अदा की, जाहिरी बात है नमाज की, खुतबा सुना, खुतबे पर भी डिस्कशन होती है आपस में बंदे की कि भाई आज ये बात सुनी, देखा तुमने ऐसे होता है, जो भी एक क्वालिटी टाइम, फिर आकर खाना खाया इकट्ठे। तो ये हमारा एक वीकली इवेंट है, ये हमारा एक वीकली गेट टुगेदर है फैमिली का, जिसमें अल्लाह ने दीन का हिस्सा भी डाल दिया, एलिमेंट भी डाल दिया, खुतबा भी सुनो, अपना टाइम भी इकट्ठे स्पेंड करो। और वही बात है कि जैसे फैमिलीज में हो जाता है कि अच्छा फुला जगह खुतबा बहुत अच्छा होता है, भाई तुम भी आ जाना, तुम भी आ जाना, अच्छा सारे भाई वहां पर आ गए, सारे चाचे वहां पर आ गए, अपनी अपनी फैमिलीज ले आए, होता है ना गेट टुगेदर। हिना लोगों का बड़ा अच्छा सिस्टम है, वो लोग भी बाकायदा पढ़ने जाते हैं, आप लोग तो जाते हैं, वो लोग भी बाकायदा पढ़ने जाते हैं और अच्छा खाना वगैरह बनाते हैं। तो एक और मेरी स्टूडेंट है, उनका नाम है सामिया, तो उन्होंने मुझे बताया कि मेरे मियाँ ने एक मस्जिद में जाना शुरू किया मॉडल टाउन की साइड पर, तो वो बड़ा अच्छा खुतबा देते हैं साहब, तो उन्होंने अपने भाइयों से भी बात की, तो फिर ये होने लगा कि सारे वहां इकट्ठे होने लगे, वहां से फिर ये डिसाइड हुआ कि जैसे सबने कहा मेरे घर खाना खाओ मेरे घर खाना खाओ, तो ये हुआ कि हर जुम्मे एक बंदे के घर खाएंगे, तो वो जुम्मे के बाद किसी एक के घर चले जाते हैं, खाना खा लेते हैं, सारे कजन मिल लेते हैं, वो जुम्मे के दिन अपने बच्चों का ट्यूशन वगैरह ऑफ रखते हैं, वो उनकी आपस की है एक अंडरस्टैंडिंग कि भाई वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं, फैमिली डे हो जाता है, फैमिली मिल भी लेती है, यही एक्चुअल मकसद भी है। अगर जरूरी है तो बाद में किसी काम पे चले जाओ, लेकिन डेफिनेटली दोपहर का खाना तो खाना ही है ना। तो ये अल्लाह ने हमारे मिलने का, हफ्ते में एटलीस्ट वंस ना भी इकट्ठे होने का, अल्लाह का जिक्र करने का, मिलकर सुनने का एक सबब बनाया जिसे हम लोगों ने जाया कर। अब यहाँ पर ये कहा जाता है, आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब ने ये बेवकूफाना हरकत फरमाई, कितना कारोबार तरक्की दे लिया जी, कख कंडा नहीं, मईशत बैठती चली गई, कि जी हमारी मईशत के डाउनफॉल की एक बड़ी रीजन ये है, पता नहीं किस हकीम ने मशवरा उनको दिया था कि कारोबार की छुट्टी जो है वो जुम्मे को होती है, वो हफ्ते को होनी चाहिए, है ना, हफ्ते और इतवार की छुट्टी कर, पहले हफ्ते की हुई फिर साथ इतवार की जोड़ दी। हमारे बचपन में जुम्मे रात हाफ डे होता था, जुम्मा फुल डे ऑफ होता था। अच्छा लाजम नहीं छुट्टी हो, लेकिन फिर सिस्टम ऐसा बनाए ना कि लोग फारिग हों, यानी कि उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मेट्रोपॉलिटन सिटीज नहीं थे, आप लाहौर के अंदर ट्रैवल करते हैं तो आपको 2-2 घंटे लग जाते हैं, ट्रैफिक का प्रॉब्लम नहीं था, स्कूलों के ऐसे रूल्स नहीं थे, बच्चे जाते थे मदरसों में तो मदरसे इस्लामिक स्कूलिंग थे तो वहां पर वैसे ही अहतमाम होता था, बल्कि अब भी उसी मदरसों में जाकर नमाज पढ़ के आ जाते थे।
वो सारे सिस्टम ही और थे, और वो सिस्टम इस्लाम पे चलता था, लिहाजा जुम्मे के दिन वैसी छुट्टी जल्दी होती थी, अगर मदारस थे तो छुट्टी जल्दी थी कि भाई जुम्मे का अहतमाम होना, मस्जिदों के अंदर जुम्मे का अहतमाम होना होता था। अब आपने सारा सिस्टम फिर यूरोपियन कर दिया, उसके अलावा फासले, ट्रैफिक, इन सारी प्रॉब्लम्स के साथ एक बंदे को अगर आप जैसे ऑफिस में हाफ डे होता है ना जुम्मे के दिन, कितने बजे होता है, 12 बजे, 12:15 बजे, जो 12, 12:15 बजे निकला है वो घर आकर फ्रेश होकर जुम्मे को पहुंच सकता है। वो फिर क्या करते हैं बेचारे, सुबह घर से नहा कर जाते हैं, वैसे ही स्मेल ही, अब ऑफिस में तो जाकर स्मेल आनी है पसीने गर्मी, वो वैसे ही स्मेल ही जाकर नमाज पढ़ आते हैं खुद मारी बांधी हुई, और वो कहाँ से आके बच्चों को लेकर जाएंगे। इनके पहले आप याद करें कि जुम्मे के दिनों में जब हम बच्चे थे तो अब्बा बच्चों को उंगलियां लगाकर साथ लेकर जाते थे, बेटियां भी जा रही हैं, बेटे भी जा रहे हैं, और बीवियां भी कई दफा जाती थी, ज्यादा कट्टर सुन्नी घरानों में नहीं जाती थी, लेकिन बच्चे बच्चियां सब जाते थे, हत्ता कि वो छोटे बच्चे भी जिन्होंने नमाज अभी नहीं पढ़नी होती थी वो साथ जाते थे, खेलते थे मस्जिदों में। तो एक ट्रेंड था जुम्मा, और जुम्मे के दिन से पहले यानी जुम्मे रात के दिन कलफ लगे कपड़े इस्त्री होते थे, और हमामशा वो तो थे नहीं, तो रात से मुझे याद है मेरी वालदा आधी रात को सर्दियों में बड़ा हमाम था हमारा, उसके नीचे ना अंगीठी जला देती थी कि पानी सारा गर्म रहे, सुबह सुबह फजर के बाद से बच्चों की धुलाई शुरू हो जाती थी ना, तो 5 हम बहन भाई थे, 4 मेरी खाला की बेटियां माशाल्लाह हमारे पास होती थी, हम 9 बच्चे थे, मेरे नाना थे, मेरी वालिद थे, मेरी वालदा थी, तो सारे हम मिलाकर एक बड़ी फैमिली थे। तो मेरी वालदा वो बड़े हमाम के नीचे जला देती थी अंगीठी, तो वो सुबह तक खूब गर्म हो जाता था, फिर पानी मिक्स कर करके 1 by 1 सबकी धुलाई होती थी, फिर अब्बा नहाते थे, सब नहाते थे, तो बाकायदा एक कल्चर था। अच्छा, जुम्मे के दिन सुबह सुबह सफाइयां भी कर ली जाती थी, बेडशीट चेंज कर दी जाती थी, और खाना भी औकात और हैसियत के मुताबिक अच्छा बनाया जाता था। क्या जुम्मा, जब से इन्होंने ये छुट्टी खत्म की और उसके साथ कोई हिसाब नहीं रखा कि भाई या तो ये होना कि आप इस हिसाब से छुट्टी रखें कि टाइम पर अगले घर पहुंच सके, फासले दूर के हैं, ट्रैफिक के प्रॉब्लम है, गर्मी है, ये सारे शोर और सारे प्रॉब्लम्स के साथ 12 बजे जो आप एहसान फरमाते हैं छुट्टी देकर, लोग घर पहुंचते उतनी देर में जुम्मे का वक्त निकल चुका होता है, वो फिर घर में ही जोहर पड़ के तो घर में ही बैठे रहते, 99% घरों में यही होता है। और सबसे बड़ी बात ये है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मना किया, आपने कहा खाली हफ्ते का रोजा मत रखो, लोग ये ना समझे कि तुम सब्त का एहतराम कर रहे हो, मुमासलत न फील हो, बल्कि क्या करो, अगर हफ्ते के दिन रोजा रखते साथ जुम्मा या इतवार में लो। और उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा थी ना, आपको पता है, नहीं हजरत सफिया, सॉरी उम्मे हबीबा तो हजरत अबू सुफियान की बेटी थी रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा यहूदी से मुसलमान हुई थी। तो एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने कहा कि हजरत सफिया तो अभी भी सप्त के एहतराम में रोजे रखती है, सप्त के दिन सैटरडे, तो आपने पूछा उनसे, उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब से मैं मुसलमान हुई हूँ मैंने कभी सप्त का रोजा नहीं रखा। समझ गए आप कि इतना अहम मामला है, मुशाबहत इतना अहम मामला है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए ना तो यहूद बच्चियां जो थी वो 2 चोटियां बांधती थी, बच्चियों की बांधी जाती थी, तो आपने कहा मुसलमान बच्चियों की एक चोटी बांधा करो, पता चले हमारी बच्ची, मुशाबहत नहीं चाहिए, कोई मुशाबे काम नहीं चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सैटरडे का ओनली रोजा ना रखो, के लोग ये ना समझे कि तुम यहूद से मुशाबहत कर रहे हो, अगर सैटरडे का रोजा रखना पड़े तो साथ जुम्मा या इतवार का रोजा शामिल करो। और यहाँ छुट्टी ही सैटरडे की कर दी गई और साथ संडे की, सैटरडे यहूद का दिन और संडे ईसाइयों का दिन, और जो हमारा अपना दिन है उस दिन काम पे दफा हो जाओ, हालांकि वो क्या कहा गया योम ईद है। तो कितना जुल्म है कि अगर ईद के दिन आप किसी से काम लिया, आप अपने वर्कर्स को भी छुट्टी दे देते हैं, देते हैं ना, आपके वर्कर्स आपके घर आते हैं ईद वाले दिन तो आप काम कराते हैं, नहीं कराते, आप उन्हें ईदी देते हैं, उन्हें खाना देते हैं, खिलाते हैं, मेहमान हो आज नहीं, वो कहती भी है अच्छा चल मैं 2 भांडे दो आप हाथ से ले लेते हैं, नहीं नहीं आज तुम मेहमान हो, राइट। तो ये कैसी इस्लामी हुकूमत है भाई, तो लिहाजा ये फर्ज नहीं है कि जुम्मे की छुट्टी हो, क्योंकि अल्लाह ने कहा तुम बाद में कारोबार कर सकते हो, लेकिन फिर इतना एहतमाम करना भी फर्ज है कि लोग जुम्मा अदा कर सके। और जुम्मे की जो हैसियत है, हमारा वीकली डे फॉर लेजर टाइम, फॉर फैमिली टाइम, फॉर इबादा, वो मकासिद जो है वो पूरे हो सके।
तो फिर इस चीज का ख्याल रखें, करें 10 बजे फिर ऑफिस बंद और लोगों को छुट्टी दें, फिर 4 बजे दोबारा बुला लें, या तो फिर करें ना हैसल, वो हैसल तो नहीं होती। तो ये बड़ी ही तकलीफ दे बातें हैं। और रह गई ये बात कि जुम्मे के दिन कारोबार करने से कारोबार में कमी आएगी, ये वही बात है जो सप्त वालों ने ये सोचा था कि सप्त के दिन मछलियां नहीं पकड़े हम तो हमें बड़ा घाटा हो रहा, हमें बड़ा घाटा हो रहा। देखिए ऐसे ही होता है, आजमाइश इसी का नाम है, वो आती ज्यादा नहीं दिखती, ज्यादा ज्यादा क्या आना है, कम क्या आना, वो दिखती ज्यादा, वो दिल में हवस जो होती है, तो फिर वही उनका अंजाम हुआ। अच्छा एक चीज और गौर करें कि जब तक हम छोटे थे बहुत सारी चीजें चेंज हुई है, उनमें डे भी चेंज हुआ। कभी आपने किसी के मुंह से, अपनी अम्मी अपनी फूफो किसी के मुंह से खलात का रोना सुना था? जो छुट्टी चेंज हुई बाजार जी कारोबार बढ़ा, नहीं हर किसी को रोना ही पड़ गया, किसी की पूरी पड़ रही है। इसमें फैक्टर्स और भी हैं, ये अकेला फैक्टर नहीं है, मगर ये भी एक फैक्टर है, ये भी एक फैक्टर। अल्लाह सब की शक्लें थोड़ी बिगाड़ देंगे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ अंसार के एक बाग में गए, हम साथ थे बाग में गए, तो वहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, जब बाग में पहुंचे आप सजदे में चले गए, कुछ कहे बगैर सजदे में चले गए, और इतना लंबा सजदा किया कि मुझे लगा कि आप मर गए, लेकिन मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया। तो जब आप सजदे से उठे तो मैंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इतना तवील सजदा किया? आपने कहा हाँ, मैंने अल्लाह से 3 दुआएं मांगी, 2 अल्लाह ने कबूल कर ली, 1 रद्द कर दी। मैंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दुआएं क्या थी? तो कहते हैं मैंने अल्लाह से दुआ मांगी अल्लाह मेरी उम्मत फिर क्या वारियत ना हो, तो अल्लाह ने ये दुआ रद्द कर दी। और मैंने कहा अल्लाह जी मेरी उम्मत पर जमीन में धसाए जाने का पत्थरों की बारिश का अजाब ना आए, और अल्लाह ने ये दुआ कबूल कर ली। और मैंने कहा अल्लाह मेरी उम्मत पर शक्लें मसख होने का अजाब ना आए, तो अल्लाह ने ये दुआ भी कबूल कर ली। तो आप अल्लाह बंदर थोड़ी बनाएंगे, आप अल्लाह बंदरों वाली फितरत बना देंगे, जैसे उनको पूरी जानवर को पूरी नहीं ना पड़ती, आप बिल्ले को 10 दफा खाना दे लो और आप जैसे ही कोई बर्तन खोले खुशबू है म्याऊ भाग आएगा, जानवर है ना, तो जानवर वाली फितरत है, कितना भी बर्तन भरा हो नजर दूसरे के बर्तन पर। बड़ा एक बुरा सा खेल हुआ करता था, लेकिन हमारे बचपन में होता था, मैंने पिशावर में देखा हुआ है, पंजाब में भी होता था मगर मैंने पिशावर में देखा हुआ है, कि एक तंग मुंह वाले बर्तन में ना बंदरों को दिखाकर ना चने डाल देते थे, आवारा बंदर होते थे, तो वो बंदर 3-4 बंदर अपने हाथ डाल देते थे चने निकाले, जब उनके हाथ फंस जाते थे तो वो लड़ते थे, पहले उड़ाते थे बोलते थे, अच्छा ये पास रख देते थे स्टिक्स, पहले वो बोलते उड़ाते थे झपटते थे फिर वो स्टिक्स से एक दूसरे को मारते। जालिमाना खेल था, अच्छा खेल नहीं था, लेकिन ये जानवर की फितरत है ना, उनमें ये फहम नहीं है कि एक एक करके हाथ निकाल दें, सबर कर लें, वो जानवर है, तो हमारा वो हाल नहीं, वही हाल है, भाई भाई के गले पड़ा हुआ है, औलाद बाप के गले पड़ी हुई, बाप औलाद पे कई जगह जुल्म करे, ज्यादातर वैसे औलाद ही है, क्योंकि माँ बाप नॉर्मली जो कुछ करते हैं 99% वो औलाद के लिए करते हैं, 1% बहरहाल जालिम माँ बाप भी होते हैं, हर तरह के लोग हैं दुनिया में, लेकिन बात वही अर्ज में कर रही हूँ कि जानवरों की फितरत पर हम आ गए, तो शक्लें नहीं बदली, दिलों की कैफियत तो बदली है, ये वही मामला है। और उस वक्त इसको बड़ा अच्छा बनाकर दिखाया गया था, उसी तरह जिस तरह ट्रांसजेंडर को अच्छा बनाकर दिखाया जा रहा, उसी तरह। और देखें जी आप कोई बात कर दें, मैं कोई बात कर दूं, तो फतवा लगाते हुए उनको एक लम्हा नहीं लगेगा। जुनेद जमशेद साहब बेचारे ने एक हदीस गलत इलैबोरेट की थी, मगर कर दी थी ना, अल्लाह उनको जन्नत अता फरमाए, क्या हाल किया था। अभी पीछे हालांकि तारिक जमील साहब के साथ मेरे नजरियाती इख्तलाफात बहुत ज्यादा, लेकिन मैं ये भी मानती हूँ और मैं कहती हूँ अल्लाह ऐलान के मुत्तकी आदमी, तो उन बेचारे ने वो बच्चे थे तो उनको ऐसे फ्लाइंग किस दे दी थी, तो कितना इन्होंने तमाशा बनाया था, बुढ़े आदमी यार, सारी उम्र उस बंदे ने किसी औरत की तरफ नजर उठा कर नहीं देखा। जो सच्चाई है वो सच्चाई है, जो गलती है वो गलती है। और बहुत अच्छे आदमी है, अपने पर्सनल कैरेक्टर में उनमें कोई खराबी नहीं है, उन्होंने कहीं किसी को करते देखा होगा, कर बैठे, नहीं गलत गलत किया, नहीं करना चाहिए था, लेकिन बात यह है गलती होगी, सिंपल बात कह दो कि सर आपसे गलती हो गई, अच्छा उन्होंने माफी भी मांगी,
पीछा ही नहीं छोड़ दे, अल्लाह माफ कर दे पीछा ही नहीं छोड़ दे। लेकिन जब गवर्नमेंट एक गलत बात लेकर आ रही है तो उस पर क्यों कोई बोले? अपना उन्होंने चैनल बंद कराना, जिनके अपने मेन हेड ऑफिस वॉशिंगटन में है या लंदन में है, वो कैसे ट्रांसजेंडर के खिलाफ आवाज उठाए? वहां से फंडिंग ही बंद हो जाएगी, वहां से उनके ऊपर पाबंदी नहीं लग जाएगी, उनकी प्रोग्राम रिकॉर्ड यहाँ पर और ब्रॉडकास्ट जो है वहां से होते हैं, वो कैसे आवाज उठाएंगे? लिहाजा जी इस पर आवाज उठाएंगे कोने में बैठे हुए लोग, जो बेचारे उठा भी रहे हैं, और जाहिर बात है उनको किसी ने ना सामने लाना है ना बात सुनानी। कल किसी ने पोस्ट शेयर की मुझसे, खुदा के लिए पहले ट्रांसजेंडर का कानून पढ़ तो ले, लोग तो हवा बना रहे हैं दीन के नाम पर, इन लोगों को काम ही कोई नहीं। पता नहीं क्या क्या उन्होंने लानत मलामत हम लोगों को की हुई थी, और फिर उन्होंने पूरा तर्जमा करके भेजा था लॉ। ठीक है, अब आप जब तर्जमा पढ़ते हैं ना, या इंग्लिश में पढ़ते हैं, आपको कोई समझ नहीं आती, आ ही नहीं सकती किसी को, क्योंकि समझ क्या, क्या कानून क्या है? कानून ये है कि एक इंसान मर्द है या औरत है, या वो अपने आप को मर्द समझता है या औरत, ये वो खुद डिसाइड करेगा। अब इस जुमले में खराबी बजाहर तो नजर ही नहीं आती, बजाहर तो जुमला सीधा है भाई, लेकिन ये सीधा जुमला नहीं है। अल्लाह जब पैदा करते हैं तो वो इंसान या मर्द होता है या औरत होता है, या बाज सूरतों में वो थोड़ा मर्द थोड़ा औरत होता है, ही मेल शी मेल होता है, और बाज शक्लों में वो मुशक्कल होता है, यानी कि वो उसमें दोनों सिफतें 50-50% आ गई होगी, उसे एक अनाउंस नहीं किया जा सकता, उसे मुखन्नस कहते हैं। ये कैटेगरीज है, जैसे इंपोर्टेंट होते हैं वो, ये लोग होते हैं वो होते हैं मर्द हैं मगर सेक्सुअल नीड नहीं होती उनकी, इसी तरह औरतें भी इंपोर्टेंट हो सकती हैं। ठीक है, तो ये भी एक फॉर्म है। और फिर एक फॉर्म वो है जिनको हमारे यहाँ हिजड़े कहा जाता है, अरबी में मुखन्नस कहा जाता है, इनमें 50-50 या 46 या 45-55 का रेशियो होता है, कि इनमें मर्दों और तो दोनों की सलाहियतें होती हैं और दोनों के आजा भी होते हैं, ये मुखन्नस होता है। ठीक है, सिंपल। जो इम्पोर्टेंट्स हो जाते हैं, यानी ही मेल शी मेल, वो तो शादियां भी कर सकते हैं, औलाद नहीं उनसे पैदा हो सकती, तो इनके जैसे उनकी आपस का कोई पेयर बन जाए, या कोई किसी बेवा औरत से शादी कर ली, कोई ऐसे सिलसिले वो हो सकते हैं, कोई इतराज नहीं। मुखन्नस का मामला थोड़ा सा डिफरेंट, ये कह रहे हैं ये नहीं, वो उनका तो सवाल ही नहीं है, क्योंकि वो तो मेडिकली आपको बता देंगे कि भाई आपका बच्चा ही मेल है, या आपका बच्चा शी मेल है, या आपका बच्चा जो है ये मुखन्नस है, ये है, यूं कह ले। वैसे ये सारे लफ्ज जिन्होंने बनाए इनमें से कोई भी पूरा नहीं उतरता, ये आपका बच्चा जो है ये बाय सेक्सुअल है, ये भी सही लफ्ज नहीं है, क्योंकि इन सारे लफ्जों को उन्होंने उससे जोड़ दिया ना होमोसेक्सुअल्स के साथ, ये आपका वो बच्चा है। बाइसेक्सुअल तो बिल्कुल भी इसके लिए नहीं आएगा, मैं ऐसा सोच रही हूँ क्या टर्म आ सकती है, मैं देखूंगी चेक करूंगी फिर बताऊंगी। बहरहाल ये वो बच्चा है जो मुखन्नस है, उर्दू की जुबान में हिजड़ा है। ठीक है, ये तो डॉक्टर तभी आइडेंटिफाई कर देंगे। फिर मैं अब मैं जाकर अगर कहूँ कि मैं आदमी हूँ, मुझे लगता है मैं आदमी हूँ, तो क्या मैं आदमी हो जाऊंगी? मैं औरत हूँ, मेडिकली मैं औरत हूँ, मैं औरत ही रहूंगी, चाहे मैं बाल कटवा के पैंट शर्ट भी पहन लूँ, मैं औरत ही रहूंगी। तो ये क्या क्वेश्चन है कि एक बंदा सिर्फ जो खुद उस जिस्म के अंदर कैद है वही डिसाइड करेगा कि वो औरत है या मर्द है, या वो खुद को औरत समझता है या मर्द समझता है? इसका मतलब ये है कि अगर एक लड़का जो मेडिकली लड़का है, डॉक्टर कहते हैं ये लड़का है, 100% लड़का है, वो कहते हैं नहीं मैंने तो लड़की बन के रहना है, मुझे चूड़ियां पहननी है, मुझे मेकअप करना है, और मुझे किसी की बीवी बनना है, उसको हक है, वो अपने आईडी कार्ड पर जाकर चेंज करा सकता है, मैं अब लड़का नहीं हूं मैं लड़की बन गया। ठीक है, और एक लड़की जो है वो कहती है कि नहीं, लड़की है मेडिकली 100% लड़की है, मगर वो बालिग होने के बाद डिसाइड करती है कि नहीं मैंने लड़का बन के जीना, तो वो अपने आप को लड़का क्लेम कर ले। इसी का फिर नेक्स्ट स्टेप आता है, अल्लाह माफ कर दे, कि मर्द हजरात जो है वो ब्रेस्ट बनवा लेते हैं आर्टिफिशियल, लड़कियां जो है वो फिर मर्दाना अज़ा लगवा लेती हैं, जिसको ट्रांसवेस्टाइट कहते हैं, अजीब ही मखलूक पैदा हो गई है ये। फिर वो सारा कुछ यही तो हम, अब जब आप एक और मर्द है, उसने अपने आप को औरत लिखवा लिया आईडी कार्ड को, अब उसको ये हक मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए कि वो किसी मर्द से शादी कर सकता है, क्योंकि वो लीगली तो औरत हो गया ना,
तो वो जाकर किसी भी मर्द से शादी कर सकता है। इसको क्या कहते हैं? होमोसेक्सुअलिटी। लवासा कितना भी घूम कर नाक पकड़ो, खोती दे बोर्ड थल्ले है। फिर कहती है इस पर, कहते हैं अजाब आएगा, अजाब आएगा। तो अजाब नहीं आएगा तो और क्या आएगा? संभवतो देखिए यही सब कुछ वहां पर हो रहा है, इसी का ट्रांसजेंडर लॉ है। ये तो बहस ही नहीं है आगे से। पता क्या, मैं उधर गई हुई थी जब पीटीआई की वो एमपीएस साहिबा से मिले, तो वो कहने लगी देखें आप तो दीन की आपके साथ आप दीन पढ़ाती हैं, तो कितना इन्होंने जो है ना लेकर शोर मचाया हुआ ट्रांसजेंडर के लोग। मैंने कहा एक्सक्यूज मी, जहां तक तो बात है ना उन नेचुरल लोगों की जो अल्लाह की तरफ से इस तरह पैदा हुए हैं, उनकी शिनाख्त को लेकर तो बहस है ही नहीं। वो तो जब से इंसान पैदा हो रहे हैं तब से हैं और वो रहेंगे। लेकिन जो अपने आप को मर्द होते हुए औरत क्लेम करता है या औरत होते हुए मर्द क्लेम करता है, उसके लिए बिल पास करने की बजाय उसे किसी साइकेट्रिस्ट को दिखा। और डॉक्टर्स कह रहे हैं कि ये बीमारी है, इसका इलाज हो सकता है। ये चोर दरवाजा नहीं, ये अयाशियों के रास्ते हैं, ये इसको ओपन कर रहे हैं। और मैं अभी कंफर्म नहीं हूं, अभी मैंने दोनों तरह की बात सुनी है, लेकिन मैं इतना कुछ किसी काम में मसरूफ थी कि मैं तवज्जो नहीं दे पाई। मैं चेक करूंगी। एक न्यूज ये है कि बिल पास हो गया है, एक न्यूज ये है कि अभी पास नहीं हुआ, पता नहीं मुझे बिल। अच्छा एक न्यूज ये भी, बिल तो पेश ही नहीं हुआ। अच्छा मुझे किसी ने जमात इस्लामी वालों का भेजा, जब तक जमात इस्लामी का एक रुकन जिंदा है बिल पेश ही नहीं हो सकता। जमात इस्लामी वालों ने मेरा नहीं ख्याल कहा होगा, क्योंकि बिल पेश हो चुका है, बिल की कॉपी मेरे अपने पास मौजूद है, बिल पेश हो चुका है। और जो है जनरल असेंबली से पास होकर कौमी असेंबली में आ चुका है। नहीं दो असेंबलीज है ना, जनरल असेंबली से पास होकर कौमी असेंबली में आ चुका है, अक्सरियत ने हिमायत भी कर दी है। लेकिन अभी ये नहीं मुझे कंफर्म कि एज लॉ वो लग गया है या नहीं, यानी कि अक्सरियत की हिमायत के बाद भी उसके पास होने या नाफिज होने का एक टाइम होता है। मुझे नहीं पता अभी वो नाफिज हुआ है या नहीं। इसको किसी भी बिल को पास होने में पूरा प्रोसेस होता है। अफसोस की बात यह है कि जब ये पेश किया गया था तब किसी ने नहीं बताया, अब बताया जा रहा है जबकि वो पास होने की हदों पर है, क्योंकि वो कौमी असेंबली में है, कौमी असेंबली में अक्सरियत उसकी हिमायत कर रही है। अक्सरियत सिर्फ गिने चुने दो चार लोग हैं जो आवाज उठा रहे हैं, तो अक्सरियत की हिमायत से बिल पास हो जाते हैं, उसूल ये है असेंबली का। अब ये मुझे नहीं पता कि पास हो गया है या के होना है, क्योंकि दोनों बातें हैं। ये मैं आपको चेक करके ये भी मैं कंफर्म कर दूं इंशाल्लाह कल तक। तो ये जिस तरह उन्होंने ये वाले बातें की थी ना, जिस वक्त जुम्मा की छुट्टी खत्म की जा रही थी, तो जो वो हरे हरे बाग दिखा रहे थे, सब्ज बाग दिखा रहे थे, वही अभी भी दिखा रहे। लेकिन एक लानत वो थी और दूसरी ये, वो भी लानत ही थी, शिद्दत ठीक है इससे थोड़ी कम थी। अल्लाह ने जुम्मे के दिन छुट्टी करने का हुक्म नहीं दिया, लेकिन हफ्ते के दिन की छुट्टी से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया ना, सप्त के एहतराम से मना किया ना। तो आपने ये तो लोगों को बता दिया, मुझे अभी तक याद है टीवी पर बाकायदा उलमा ने बैठकर तकरीरें की थी कि जुम्मे के दिन नमाज पढ़ने के बाद आप काम कर सकते हैं, कोई हुरमत की बात नहीं। तो ये क्यों नहीं साथ फरमाया कि हफ्ते के दिन की आप हुरमत नहीं रख सकते, छुट्टी नहीं रख सकते? ये तो किसी ने नहीं बताया, ये तो जब पढ़ा तब पता चला बड़े होकर। तो सप्त की हुरमत कायम करके आपने मुशाबहत पूरी उम्मत की कायम करवा दी, जुर्म है, और ये उलमा का बहुत बड़ा जुर्म है, और इसकी जवाबदेही इनको करनी पड़ेगी। अब ये दूसरा जुर्म हो रहा है और ये तो बहुत बड़े लेवल पर है। दूसरा, बीच में बहुत कुछ हुआ है, जैसे बच्ची की, नाबालिग बच्ची की शादी। नाबालिग तो है ही देना जी, बात यह है हमारे यहाँ की नाबालिग। इस्लाम ने तो बलूगत का ताल्लुक प्यूबर्टी के साथ रखा, हैज के साथ रखा, तो उसकी शादी का जो लॉ है, एक से ज्यादा शादी का जो कानून है, सूद के जो कवानीन है, सारे ही अल्लाह को चैलेंज करने वाले ना रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ना, तुम वो सब करके छोड़ोगे दूसरी उम्मतों ने किया, एक जूते पर दूसरे जूते की तरह बराबर आओगे, तो अल्लाह माफ कर दी, ये होना है, हम इसको रोक नहीं सकते। मैं आपको साफ बता दी, हम ट्रांसजेंडर लॉ को रोक नहीं सकते, मगर आवाज हर फोरम पर उठाएं, हर फोरम पर आवाज उठाएं। वजह,
वो जो असहाबे सब्त के साथियों ने कहा था, हमारी तो उज्जत हो जाए ना, हम तो कहें अल्लाह जी जो हम कर सकते थे हमने किया, क्योंकि तमाशबीन भी जहन्नुम में जाने वाले और सबसे सख्त अजाब लूत वालों पर आया था, मल्टीपल मल्टीपल पनिशमेंट्स को। जिब्राइल अलैहि सलाम ने पर्ग मारा, उनकी आंखें अंधी हो गई, मिट गई, कयामत के दिन वो इस हालत में उठेंगे उनकी आंखें होंगी नहीं, मसख शुदा। एक चीख मारी जिससे उनके दिल फट गए, फिर उनकी बस्तियां लेकर अपने पर पर ऊपर से नीचे फेंक दी, फिर उसके ऊपर पत्थर बरसे, उन्हें जमीन के नीचे रसा दिया। चार सजाएं एक वक्त में। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में जो कौमे लूत का काम करेगा वो कौमे लूत में से उठाया जाएगा, मेरी उम्मत में से नहीं उठेगा। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक केस बयान किया जाता है, तारीखुल खुलाफा में है, कि एक कूफा में एक गुलाम ने अपने मालिक को कत्ल कर दिया, कत्ल का मुकदमा पेश हुआ। तो वो गुलाम कहने लगा कि मेरा आका मेरे साथ लवातत का फेल करता था, तो मैंने मौका पाके कत्ल कर दिया, मार दो मुझे, मुझे कोई गम नहीं। घर वालों ने कहा, नहीं ये झूठ बोल रहा है, बंदा मर चुका था, तो तदफीन हो चुकी थी। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि इसका फैसला कुछ दिन बाद होगा। तो तीसरे दिन के बाद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कब्र खुदवाई और कब्र में बॉडी मौजूद नहीं थी। तो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैंने ये इसीलिए डिले किया था, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था जो ये फेल करेगा वो कौमे लूत के साथ उठाया जाएगा, तो मुझे उम्मीद थी कि अगर ये लवातत परस्त है तो उसका जिस्म नहीं मिलेगा। तो गुलाम सच कह रहा, और उस पर से ये केस हटा लिया गया। और ये अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का स्टैंडर्ड फैसला है, तारीखुल खुलफा में इसे बाकायदा सनद के साथ पेश किया गया, कोई कहानी नहीं। तो ये बड़ी बकवास बातें हैं जी, जो जिस कौम की मुशाबहत अख्तियार करेगा वो उसमें से उठाया जाएगा, ये एक अलहदा हदीस है। और लवातत के लिए तो आपने खास तौर पर कहा कि मेरी उम्मत में से जिसने कौमे लूत वाला फेल किया, कयामत के दिन वो कौमे लूत के साथ उठेगा, मेरी कौम के साथ नहीं उठेगा। तो अब आप समझ लीजिए, जो कौमे लूत के साथ उठेगा उसका अंजाम भी कौमे लूत के साथ। तो ये इतनी हल्की बात नहीं है, क्योंकि अल्लाह ना करे कल को मेरा बेटा, आपका बेटा, आपकी बेटी, हमारे बच्चे है ना, वो कोई किसी भी मुसीबत में पड़ सकता है। मुझे एक आध दिन का टाइम दे, मैं तारीख के खुलाफा में से इसको ढूंढती हूँ कि उसका पेज रेफरेंस सारा दे सके ना, तो फिर इस बात को शेयर कर। नहीं नहीं बिल्कुल आप सही कह रहे हो, इस पर इंशाल्लाह मेरा इस वीकेंड का यही प्लान है, मैं इस पर एक तफसीली जो है वो बनाऊंगी सीरीज, छोटे छोटे उसके लिए अच्छे की, कि ये है क्या, इससे मुराद क्या है, और ये क्या हरे सबज बाग दिखाए जा रहे हैं। फिर मैं वो आप सबसे शेयर कर दूँ, फिर आप उसे जहाँ चाहेंगे शेयर कर सकेंगे। और बस वही बात है कि दूर दूर तक मुख जा दे, पहले उर्दू में करूँगी फिर इंग्लिश में भी आपके साथ शेयर करूँगी, आप उसे जहाँ तक चाहे हो सके फैला दें, हम यही कर सकते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग, हमारा जिम्मा बलाग करना। बहुत ही आफतों का दौर है जी, फितनों का दौर है। मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लफ्ज़ याद आते हैं कि ऐसे फितने तुम पर उतरेंगे जिस तरह हार टूटने के बाद मोती गिरते हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक फितने का भी हल ढूंढ रहे होते हैं दूसरा आ जाता है। और आप देखें, अच्छा यहाँ पर एक क्वेश्चन, जो मर्द लड़का अपने आप को औरत रजिस्टर करा लेगा वो मर्दों के कॉलेज में पढ़ेगा कि औरतों के? औरतों के। अब वो जब आपकी मेरी बच्चियों के साथ पढ़ेगा तो वो लड़का तो नहीं, लड़की तो नहीं है। इसी तरह जो लड़की अपने आप को मर्द रजिस्टर करा लेगी वो लड़कों के कॉलेज में पढ़ेगी, वो लड़कियों में तो एडमिशन नहीं ले सकती। इस गंद की वसत इतनी ज्यादा है कि वहां वहां से पेनिट्रेट करेगा जहां से आपने सोचा नहीं। तो वो दोबारा अपनी जेंडर चेंज कर सकता है। जेंडर है कि कपड़े हैं? जेंडर बाय बर्थ होती है, जेंडर बाय बर्थ होती है। जब इंसान पैदा होता है वो एक जेंडर पर पैदा होता है, कोई मईशत पे फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ गंद का रास्ता खुलेगा। हम दुनिया को ये बता सकेंगे हम बहुत मॉडर्न लोग हैं, ये मॉडर्निटी थोड़ी है, ये तो भाई वही जहालत है जो कौमे लूत के जमाने में थी, ये कोई मॉडर्निज्म नहीं है। ये गलतफहमी है कि ये मॉडर्निज्म है, मॉडर्न तो हम हैं, सबसे लेटेस्ट इस्लामिक लॉ पर हम खड़े। तुम तो वही जमाना है कबल अस तारीख की बात कर रहे हो, जो गंद तब था तुम वही वापस लाना चाहते हो। और बात वही है
जेंडर इंसान की पैदाइश के साथ ही कंफर्म हो जाता है। जैसे मेरा चेहरा बदला नहीं जा सकता, ये मेरा फेस मेरी रेकोगिनेशन है, मेरा जेंडर भी पैदाइशी है और ये अल्लाह की देन है। अल्लाह ने औरत बना दिया, अब मैं औरत हूँ, चाहे मैं बहुत खुश औरत होकर अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन एक बात है, चाहे मैं ना खुश भी हूँ, है ना, वो जैसे वो एक शायरी है, पोइट्री है, अगले जन्म मोहे बिटिया न कीजो, ये जो कुछ मेरे साथ वो लिखी हुई तो ये उनकी है अमीर खुसरो की, मगर हिंदू मुआशरे पे लिखी हुई है ना, तो उसमें उन्होंने के औरत को सख्ती कर दिया जाता है, हिस्सा नहीं मिलता, वो रुलती है, मलकियत है, तो अल्लाह जो भी मेरे साथ करना भगवान अगले जन्म में करना, बेटी ना पैदा करना, तो वो ये भी एक ज़हनियत है, जहां से जुल्म होता है वहां हो भी जाती है, बाज़ों का जुल्म होता भी है, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन कहीं कहीं मेरे का ना होता भी है, आपको टामा टामा केस नजर आ जाते हैं जहां औरतों पर जुल्म किया जाता है। तो बात यह है कि अगर कोई औरत खुश नहीं भी है औरत होकर, तो वो है रहेगी वो औरत, और कोई मर्द जो है वो ना खुश है मर्द होकर, वो औरत बनना चाहता था, मर्द ही बना, वो मर्द पैदा हो गया वो मर्द ही रहेगा। और अगर एक इंसान बेचारा जो ही मेल है या शी मेल है या मुखन्नस है, वो तड़पता रहे कि मैं बन जाऊं मर्द वो या औरत, वो नहीं बन सकता। हाँ ये है, बाज लोग ऐसे होते हैं, ये भी एक केस याद रखें, बाज बच्चे पैदा होते हैं और वो सही होते हैं, यानी कि वो या औरत होते हैं या मर्द होते हैं, लेकिन जैसे बाज बच्चे डिफॉर्म्ड होते हैं ना, छह उंगलियां हैं, उसी तरह उनके दोनों तरह के आजा थोड़े थोड़े बने होते हैं। तो मेडिकली पूरी तरह डिसाइड किया जाता है कि ये लड़की है, मगर इसका थोड़ा सा मर्दाना अज बन गया डिफॉर्मेशन में, उनको आप ऑपरेट करा के ठीक करा सकते। इसी तरह बाज लड़के बच्चे पूरा लड़का होते हैं, मगर उनकी हल्की सी ब्रेस्ट ग्रोथ हुई होती है, तो उनको भी दवाई से और ऑपरेशन से ठीक किया जा सकता है, ये बिल्कुल जायज है। ये डिफॉर्म होना है बच्चों का, जिस तरह वही मैंने कहा कि छह उंगलियां होती हैं, बाज के एक हाथ एक्स्ट्रा निकला होता है, कटे हुए पैदा हो जाते हैं, किसी का जो है कान जुड़ा हुआ होता है या कटा हुआ होता है। बाज बच्चों की आपने देखा होगा, इंडिया में इसको बड़ा प्रमोट किया जाता है, अगर किसी बच्चे की ना पीछे छोटी सी दुमसी बनी हुई होती है, तो इस तरह की बच्चों के डिफॉर्म हो जाना, डिफॉर्मिटी होना, ये होता है, तो इसको आसानी के साथ इलाज किया जा सकता है। उसी डिफॉर्मिटी में ऐसा होता है कि बाज बच्चियां होती है 100% बच्चियां होती है, मगर उनका हल्का सा जो है ना उभार बना होता है, तो उसको वो ऑपरेशन से ठीक कर देते हैं। और बाज अवत लड़कों की जो ब्रेस्ट है वो थोड़ी सी लड़कियों जैसी होती है, तो उसे नॉर्मली दवाइयों से ठीक कर लिया जाता है, वो हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, बहुत कम उसमें रेयर जरूरत पड़ती है कि ऑपरेट किया जाए, तो ये बिल्कुल दुरुस्त। फिर उसके बाद वो इम्पोर्टेंट्स आ जाते हैं बेचारे, कि जो होते तो मर्द हैं या औरतें हैं, औरतों में ये बहुत कम होता है, मर्दों में ज्यादा होता है, होते तो वो मर्द हैं लेकिन उनमें सेक्सुअल डिजायर ही नहीं होती, औरत को देखकर जो एक नेचुरल उनके अंदर जज्बा आना चाहिए वो नहीं आता, बाकी वो 100% मर्द होते, तो वो शादियां कर सकते हैं, ऐसी औरतें भी होती हैं, मगर मैंने कहा ना उनकी बहुत कम रेशो है। उसके अलावा एक और बात यह है कि औरतें इन बातों को दबा लेती हैं, तो वो जरा रिकॉर्ड पर भी कम आता, तो उसमें फिर ये है कि ऐसे लोगों की शादियां नॉर्मल शादियां हो सकती हैं, भाई वो सेक्सुअल नीड पूरी नहीं कर सकते ना, तो ऐसी औरतों के साथ शादी हो सकती है जो खुद भी इसी बीमारी में हो, या ये हो सकता है, अच्छा इनमें से किसी का अगर इलाज हो सके, ये फिर डॉक्टर बता सकते हैं कि कुछ का इलाज हो सकता है कुछ का इलाज नहीं हो सकता। अब जिनका इलाज नहीं हो सकता, फिर या तो वो वैसी मुजरद जिंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें जरूरत ही नहीं, उनके अंदर सेक्सुअल नीड ही नहीं, या फिर वो ऐसी औरतों के साथ शादी कर सकते हैं जो खुद भी किसी वजह से इसी तरह के हालात का शिकार, तो ये हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। एक जो तीसरी किस्म है इनमें, वो लोग हैं जो जिन्हें दोनों सेक्स के थोड़े थोड़े असरात होते हैं और रेशियो डिफरेंट होते हैं, किसी का 40-60 होता है, किसी का 50-50 होता है, ये मुखन्नस है, ये हिजड़े, इनके लिए अल्लाह ने इनके लिए आजमाइश रखी है, इनकी अब शादियां वगैरह नहीं करती, ठीक है, बाकी इनको विरासत वगैरह मिलती है, पढ़े लिखे अपने काम करें, डॉक्टर बनाओ इंजीनियर बनाओ जो चाहे बनाओ, कोई पाबंदी नहीं। अगर उनमें भी ये है कि रेशो होती है ना, तो अगर ज्यादा मर्दों वाली सिफतें हैं तो मर्दों की तरह रखो, औरतों वाली सिफतें तो औरतों की तरह रखो। इन लोगों में भी फिर उस तरीके की तलब और वो चीजें अल्लाह ने फिर उस तरह नहीं रखी, ठीक है। अब ये जो ट्रांसजेंडर लॉ है, ये उन लोगों के बारे में है जिन्हें अल्लाह ने एक सेक्स पर पैदा किया है, एक जेंडर पर पैदा किया है, मगर अब अपना जेंडर बदलना चाहते हैं।
तो ये बहुत गंद है जी, इतना शदीद गंद है कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये गन डाला हुआ ना इन्होंने। अच्छा जी, अब हमारी आज की आखिरी जो है आयत उसे देख लेते हैं और इस पर अल्लाह बात खत्म कर रहे हैं। ये देखिए जुम्मे के आदाब में से बात कहाँ से शुरू हुई थी, लिंक भी कर ले। मैंने आपसे अर्ज किया कि जब जुम्मे का कानून बदला गया था तो यही सब्ज बाग दिखाए गए और वो भी एक गुनाह अजीम था। जुम्मे के दिन कारोबार करना हराम नहीं है, पर हफ्ते का एहतराम मनाना जरूर हराम। और इसी तरह अब ये जो किस्सा सुनाया जा रहा है ये भी हराम है, और ये तो बहुत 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 बड़े लेवल का गुनाह है। ये अल्लाह के हराम करदा को हलाल करने जा रहे, ये अल्लाह बने हुए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो इस झांसे में नहीं आना। अल्लाह फरमाते हैं जुम्मे के दिन तुम अल्लाह का जिक्र कसरत के साथ करो ताकि फला पाओ। तो वैसे तो हर रोज ही करना चाहिए, अल्लाह का जिक्र तो दम के साथ चलना चाहिए, लेकिन जुम्मा खास तौर पर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा ना, मुझ पर जुम्मे के रोशन दिन दरूद भेजो, जुम्मे के रोशन दिन मैं तुम्हारा दरूद खुद सुनता हूँ। तो जुम्मे के दिन दरूद की भी कसरत करनी चाहिए। वाह और इजा जब राउ, उन्होंने देखा तिजारतन तिजारत को, औ या लहवा खेल तमाशे को, निनफद्दु माइल हो गए, मुतवज्जो हो गए, अलैहा उसकी तरफ, जब उन्होंने खेल तमाशा या तिजारत देखा उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए, वतारा कू का छोड़ दिया आपको, कायमन खड़ा और आपको खड़े हुए छोड़ दिया। अच्छा यहाँ मैं आपको एक बात अर्ज करूं कि जुम्मे के दिन जिक्र की खास ताकि क्यों आई, क्योंकि 6 दिन रूटीन वर्क है, तो उस रूटीन वर्क में तो हर कोई अपनी रूटीन पर जिक्र करेगा ही करेगा। जुम्मा ईद का दिन है, मिलने जुलने का दिन है, तो एक दूसरे से मिलोगे, खाओ पियोगे, जरा नहाओ धोगे, तैयार होगे, तो दुनिया में पढ़ के भूल ना जाना, ज्यादा याद करूंगा। इन्होंने तो जुम्मे के दिन वो मैस क्रिएट कर दिया है कि अपने आप याद नहीं रहता, अल्लाह ने को क्या याद करना, मसला हो जाता है ना, ऑफिस भी है, जुम्मा भी है, दौड़ लगी होती। जुम्मा पढ़ना है, देखें जी एक तो फैमिली यूनिटी खत्म होगी, वो जो इकट्ठे होकर जिक्र सुनने की बरकत थी वो खत्म होगी। बाप बेटा नाराज है एक दूसरे से, लेट सपोज मस्जिद में गए, वालदैन के हकूक पर बात हो गई, दिल पसीजेगा कि नहीं, शर्म आएगी कि नहीं। अच्छा फर्ज करें कि अब्बा नाराज गलत हुए हुए, औलाद के हकूक पर बात हो गई, तो अब्बा का दिल नहीं बदलेगा, समझ नहीं आएगी, बेटा सामने साथ है बैठा सुन रहा है। बीवी को शोहर ने नारवा उस पर कोई जुल्म कर रखा है या उसको सताता है किसी मामले में, और बीवी के हकूक पर बात हो गई और एक ही मस्जिद में एक कमरे में वो बैठा है, दूसरे में से पता है बीवी बैठी सुन रही है, शर्म आएगी कि नहीं आएगी, मामला हल होगा कि नहीं। बीवी शोहर से जुबान दराजी कर रही है, उसे तंग कर रही है, शोहर के हकूक पर बात आ गई, क्या बीवी को शर्म आएगी कि नहीं आएगी? तो ये मसाई का हल है, इकट्ठे बैठो, इकट्ठे सुनो, एक दूसरे को फेस कर सको, पता चले तुम्हें हमसे गलतियां हो रही हैं, इकट्ठे बैठकर जिक्र सुनना। देखिए आप घरों में भी बैठकर कुरान सुन सकते हैं, क्यों हम यहाँ आते, क्यों अल्लाह ने पाबंद किया, आकर बैठो। अभी जैसे एक छोटी सी बात पे इन्होंने कहा कि मुझे कौसर ने कहा कि रमजान तो फिर आ जाएगा, अम्मी फिर नहीं आएंगी, चली जाओ, ये बातें होती, सोहबत सोहबत असर करती। तो वो जो कलेक्टिव इज्तिमाई इबादत का फल था और जो फैमिली ने एक दफा हफ्ते में इकट्ठे होकर एक दूसरे के करीब आना था, वो सारे फल तो खत्म कर दिए। बड़ा एहसान किया हम पर हाफ डे देकर, वो भी बंद कर दे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह कितना नाराज हो रहे हैं ये देखें, जब वो देखते हैं एक तिजारत को या किसी खेल तमाशे को उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं, आपको खड़ा छोड़ जाते हैं। माइनर सी बात थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे और एक ताजर आ गया और उसने आकर आवाज लगा दी। अब कुछ सहाबा, सब नहीं, कुछ मुतवज्जो हो गए, उन्होंने कहा कि नमाज, इनके सब खुतबा सुन रहे हैं तो हम सस्ता सौदा कर लें, और होकर भी लिया उन्होंने। अल्लाह ने डांटा, अल्लाह ने कहा आप खड़े खुतबा दे रहे हैं और ताजर आया तो तिजारत की तरफ चले गए, खेल तमाशे साथ वैसे शामिल हुआ, खेल तमाशे में कभी मुतवज्जो नहीं हुए सहाबा, लेकिन अल्लाह ने कहा कि कल को खेल तमाशे में भी मुतवज्जो हो जाओ, खुतबा छोड़कर तुम तिजारत की तरफ मुतवज्जो हो गए।
वैसे ये पाबंदी है कि खुतबे के दौरान कोई खरीदो फरोख्त नहीं कर सकता, लेकिन लोग इलीगल काम कर लेते ना बड़ी बड़ी उसके अंदर। सही कह रहे हैं आप, मैं तो सहाबा की बात करूं कि सहाबा कभी मुतवज्जो नहीं हुए, लेकिन अल्लाह को पता था कि आगे फितने आ जाने। क्रिकेट मैच आप सही कह रही हैं, उसके अलावा घरों में कोई शादी हो, कोई फंक्शन हो, तो कौन जाते जुम्मे के लिए? कोई भी नहीं जाता। ऐसी मुसीबत, ऐसी लानत है। एक और खेल तमाशा जुम्मे के लिए नहीं, वो ईद के लिए अक्सर होता है। चांद रात को बच्चे मोटरसाइकिलें लेके निकले रहते हैं बेवकूफियां करने के लिए, और सुबह फजर के वक्त सोए पड़े होते हैं। फजर तो फजर रह गई, फजर तो एक रेगुलर नमाज है, ईद की नमाज जो साल में दो दफा आनी है, वो बेचारे अब अकेले पढ़ के आ जाते। तो ये खेल तमाशे हैं जिन्होंने हमें अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दी। तो इतनी डांट पड़ रही है, तो अब मुझे बताएं कि जो हम लोग हैं कि हमारी मर्दों की अक्सरियत जो है वो खुतबे अटेंड ही नहीं कर सकते, उनको अल्लाह के यहाँ क्या मकाम मिलने वाला? और इसमें एक और बात ये बता दी गई कि जब अल्लाह का जिक्र हो रहा हो तो आपकी तवज्जो अल्लाह के जिक्र पर होनी चाहिए। तो ये बड़ी सख्त जो है वो डांट, बड़ी सख्त डांट है। पर सहाबा ने फिर इस्तिग़फ़ार की और आपसे माफी मांगी, तो अल्लाह ने कहा कि नहीं, जब खुतबा हो रहा हो तो कोई बात नहीं। अच्छा, खुतबे के आदाब नहीं है मस्जिद में, खासतौर पर खवातीन में नहीं है, आ जाती है फिर बातें करती रहती है। तो खुतबे के दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसने दूसरे को कहा ना चुप कर जाओ, उससे भी लफ्ज़ बात नहीं करनी। खुतबे में सिर्फ एक चीज की इजाजत है, अगर आप इससे अहमियत पता चलती है, तहियतुल मस्जिद, मस्जिद में आने के दो रकत नफल, खुतबा शुरू भी हो चुका है तो पढ़ लो, लेकिन सुन्नतों से मना कर दिया, क्योंकि सुन्नतें बाद में भी पढ़ी जा सकती है ना, तो सुन्नतों से मना कर दिया कि जिसने सुन्नत नहीं पढ़ी। आपने कहा जुम्मे की नफल रखते खुतबे से पहले है, खुतबा शुरू हो गया तो खुतबा सुनो, अब नमाज के बाद आप अदा कर सकते हैं, वो कैद नहीं। यानी होता है ना कि चार रकते पहले पढ़ते हैं, दो बाद में पढ़ते हैं, लेकिन अब अगर किसी की फर्ज करो चार रकते रह गई हैं, दो रकते पढ़ी और खुतबा स्टार्ट हो गया, तो खुतबा सुने बाद में आप चार पढ़ लें। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं भी किया कि पहले चार पढ़ी फिर बाद में चार पढ़ी, आपने यूं भी किया कि पहले दो पढ़ी और बाद में चार पढ़ी, और यूं भी किया पहले दो पढ़ी बाद में दो पढ़ी। नफल रकते आप चेंज कर सकते, स्विच कर सकते। तहियतुल मस्जिद के लिए आपने इजाजत दी कि जो मस्जिद में आए और तहियतुल मस्जिद आए तो पढ़ ले, अगर जो खुतबा शुरू हो चुका। इससे ये भी देखे तहियतुल मस्जिद कितने कीमती है। तो हम अरबों को बहुत बुरा भला कहते हैं, बेशक उनका एक गरोह बिगड़ा हुआ है, लेकिन वैसे अरब दीन में बहुत सही स्टैंड करते हैं। तो कर्नल बाद में कर्नल हुए, पहले वो मेजर थे, बड़ा अच्छा नाम है उनका। नहीं नहीं, कर्नल मोहम्मद खान की तो बजंग आमद है ना, मैं अभी बताती हूँ, बड़ा अच्छा सा नाम है उनका। एक तो शफीकुर रहमान शफीक है ना, इनका नाम भी शफीक करके, मगर ये डिफरेंट है, मैं अभी आपको बता देती हूँ। एनीवेज वो आर्मी में थे और उन्होंने अरबी पढ़ी हुई थी, तो आपको पता है ना आर्मी में आगे एजुकेशनल कोर्सेज होते हैं, तो उसमें उन्होंने अरबी लैंग्वेज में मास्टर्स किया। तो उनकी रेजिमेंट की तैनाती सऊदीया हुई, तो वो ट्रांसलेटर के तौर पर भेजे गए। तो वो कहते हैं कि मुझे अरबी थोड़ी आती थी, जाहिर बात है। तो कहते हैं मैं गया तो हम लोग एक काम के लिए निकले, कुछ परचेज वगैरह करना था, तो फारिग टाइम था। तो कहते मैं वहां मस्जिद में बैठ गया, तो मैं मस्जिद में गया और बैठ के कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। तो कहते वहां मस्जिद खाली थी, नमाज का टाइम नहीं था, तो एक अरब था। तो कहते वो मेरे पास फिरे फिरे फिरे, फिर मुझे गुस्से से देखे, फिर फिरे। कहते मैंने एक दो दफा उसको देखा, वो फिर रुके, फिर कहते आखिर खड़ा हो गया मेरे पास, चार पांच मिनट फिरता रहा इस तरह परेशानी में, फिर कहते वो खड़ा हो गया ना शुरू हो गया, क्यों कहने लगा कि मुझे नहीं पता तुम्हें मेरी बात अरबी में समझ आएगी नहीं आएगी, लेकिन मैं तुम्हें कहकर जाऊंगा, क्योंकि बलाग फर्ज है। तुम मस्जिद में आ गए, तुमने तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़े और बैठ गए कुरान पढ़ने। कहते अब मुझे अरबी आती थी, तो मैंने कहा मैं भी तो सवाब का काम करता हूँ। उसने कहा तुम मुझे कह रहे हो तुम सवाब का काम कर, कहते उसकी आंखें निकल आई ना सदमे से। तो वो कहने लगा तुम मुझे कह रहे हो सवाब का काम कर रहे हो, मैं तुम्हें अल्लाह के नबी की सुन्नत बता रहा हूँ कि मस्जिद में आते सबसे पहले दो रकत नफल पढ़ते हैं फिर बैठते हैं, और तुम मुझे आगे से जवाब दे रहे हो तुम सवाब का काम कर रहे हो। कहते मेरी तो हिम्मत नहीं हुई, वो लिखते हैं मेरी तो हिम्मत नहीं हुई कि मैं उससे बहस करता, ये 60s की बात है। वो कहते और उस वक्त बहुत कॉन्सेप्ट था कि अरब जो होते हैं वो वहाबी, तो उन्होंने कहा कि मेरी तो हिम्मत नहीं हुई कि मैं उससे बहस करता कि तू वहाबी में सुन्नी, मैंने कुरान बंद करके रखा, उठा और दो रकत नफल। ये अमल है उनका, उनकी मस्जिदें हैं, अल्लाह की मस्जिद होती तो ना रोकते। दो चीज यानी कि मरी हुई सुन्नतें। सफर से वापिस आई, मेरा दिल तड़प रहा था कि मैं दो रकत नफल पढ़ू, मस्जिद बंद है कहाँ पढ़ू।
फिर मैंने कहा अल्लाह मैं अपने घर को मस्जिद कंसिडर करती हूँ क्योंकि मैं यहाँ कुरान पढ़ाती हूँ, आपकी मस्जिदों पर ताले लगे मैं कहाँ जाऊँ। जी जी मस्जिद का ताला लगा था, नमाज के वक्तों में खुली होती है उसके बाद बंद होती है, आप बजाएं तो आके खोल देते हैं, लेकिन सीधी सी बात है अजीब लगता है। नहीं नहीं मदरसा है वो बंद कर देते हैं, बाहर के गेट बंद कर देते हैं, मेन गेट भी खींच के बंद करके ताला लगा देते हैं। आप अभी ऑफ टाइम में आई नहीं है ना, आप जब आती हैं वो टाइम होता है, उन्होंने दरवाजा खोला होता है। मैंने एक से ज्यादा बार ये कोशिश की है। अच्छा फिर आप बजाएं बजाएं बजाएं, फिर कोई लड़का निकल आए कहीं, फिर खोल देते, लेकिन ये क्या जलालत। वो बाहर का बच्चे अंदर होते हैं, वो जो मेन भी वो है ना वो जाली का दरवाजा, वो जो ऐसे नेट वाला है वो खींच कर उस पर भी ताला लगा देते हैं, ऊपर वाली सीढ़ियां भी बंद कर देते हैं, नीचे वाली भी बंद कर देते हैं, सब कुछ बंद होता है, आप एंटर नहीं हो सकते। और जब बात करो तो वो कहते हैं नहीं लोग चीजें उठा के ले जाते हैं, टेररिज्म का खतरा होता है, चोर होते हैं, नशेई होते हैं। क्या बहस करे बंदा, मैं ये सारी एक टाइम में बहस उनसे कर चुकी हूँ। अगर औरतों ने जाना है वैसे भी, जैसे जोहर की नमाज पढ़ने चले गए या कुछ, तो उनको कहकर खुलवाना पड़ता है, उन्होंने बंद किया होता, सिर्फ मर्दों के लिए खोलते हैं। देखिए इसका हल कुछ और होना चाहिए, इसका हल सीसीटीवी कैमरा होना चाहिए, इसका हल ना ये नहीं होना चाहिए। मैं सिर्फ इनको ब्लेम नहीं कर रही, मैं तो वैसे बात कर रही हूँ, सारी मस्जिदें ही बंद है, सिर्फ एक इनकी बात नहीं है, ये तो बेचारे काफी अच्छे कोऑपरेटिव लोग हैं सीरियसली, लेकिन वैसे ये है कि सारी मस्जिदें ही बंद है। हमारे बचपन में तो मस्जिदें खुली होती थी, हम जाके खेलते थे, पानी के वो मटके पड़े होते थे, कूलर नहीं थे तब, मटके पड़े होते थे, तो हम स्कूल से आते थे, तब बोतलों शोतलों का रिवाज नहीं था, ये फ्लास्क वगैरह नहीं हम लेकर जाते थे, तो हम रुक कर पानी पी कर घर आते थे कि इनका पानी ठंडा है, भरते थे। तो ये अब और अक्सर ऐसा भी होता था, आपको भी याद होगा कि मस्जिद से पैगाम आता था, ऐलान किया जाता था कि मस्जिद में चार मुसाफिर हैं, कौन खाना भेजेगा, तो फिर अच्छा बाज़ का बिस्तर पी के भाई बिस्तर कम पड़ गए हैं, मस्जिद में मुसाफिर। अब तो वो जमाने ही गए, अब वो अल्लाह के घर नहीं रहे, अब वो मलकियतें हो गई हैं, और उन मलकियतों में आप बगैर इजाजत नहीं जा सकते। तो रमजान में अफ्तारियां होती थी भाई, हर घर से अफ्तारी जाती थी, बड़े दस्तरखान लगते थे, मर्द हजरात मगरिब पढ़ के अफ्तारी करके घर आते थे, खाना घर खाया जाता था। अब तो हमने मस्जिद को मार ही दिया है, मस्जिद को हमने वीरान कर छोड़ा है। पहली बात तो ये है कि फजर के बाद आप तलुए आफ्ताब तक नफल नमाज नहीं पढ़ सकते विदाउट रीजन, रीजन की पढ़ सकते, रीजन की नमाज होती है तहियतुल मस्जिद, जिस बात के भी डांट पड़ी है वही बात कर रही हूँ, तहियतुल मस्जिद रीजन की नमाज है, इस्तखारा रीजन की नमाज है अगर आपको किसी मामले में जल्दी है, हाजत रीजन की नमाज है, अच्छा तहियतुल गुसल रीजन की नमाज है, तहियतुल वुजू रीजन की नमाज है, ये सारी नमाजें आप उस टाइम में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, और वो आफ्ताब तुलू होते ही वो पाबंदी उठ जाती, चाहे ईद का दिन हो चाहे गैर ईद का दिन हो, क्या आप नफल नहीं पढ़ सकते फजर के बाद, वो तुलुए आफ्ताब तक की पाबंदी है, तुलुए आफ्ताब के साथ वो पाबंदी खत्म हो जाती है, और उस पाबंदी के दौरान भी कोई रीजन है, यानी आपको इतला मिली अल्लाह ना करे कि आपके भाई का एक्सीडेंट हो गया और वो हॉस्पिटल में, तो अब आप कहेंगे अच्छा जब सूरज निकलेगा मैं तब नफल हाजत पढ़ूंगी, नहीं उसी वक्त आप पढ़ सकते, ठीक है, तो वो फजर के बाद तुलुए आफ्ताब तक है और असर के बाद गुरूबे आफ्ताब तक है। अब उसका ताल्लुक ईद से नहीं है, जब आफ्ताब तुलू हो गया आप वैसे भी पढ़ सकते हैं, कोई भी नफल पढ़ सकते हैं, जैसे हम वो पढ़ते हैं चाश्त जुहा, लेकिन अगर आप मस्जिद में गए और आप फर्ज करें कि आप तुलू आफ्ताब से पहले चले गए, या आप फजर के वक्त जब मस्जिद में पहुंचे तो नमाज खड़ी हो चुकी थी, तो पहले आप अपनी फर्ज नमाज अदा करेंगे, उसके बाद अगर आपकी सुन्नतें रह गई हैं वो पढ़ेंगे, उसके बाद आप तहियतुल मस्जिद पढ़ेंगे, कोई पाबंदी नहीं। बाकी यहाँ मस्जिदों में आकर भी सारे इल्म झाड़ रहे होते, तो तहियतुल मस्जिद बहुत अहम है जी, और खुतबे की बड़ी अहमियत है, खुतबे के दौरान बात नहीं करनी, खुतबे के दौरान किसी को कुछ नहीं कहना, हमारे यहाँ तो खुतबे के बीच में बहसें चल रही होती है,
तो ये देख लें कि अल्लाह ने सहाबा को डांट दिया। कुल कह दीजिए, माँ जो इंद अल्लाह अल्लाह के पास है, खैरुन बेहतर है, मिन अल्लाह भी खेल तमाशों से, व मिन तिजारत और तुम्हारी तिजारतों से। कहो जो अल्लाह के पास है वो खेल तमाशों और तिजारत से बेहतर है, जन्नत है ना अल्लाह के पास। तो अगर तुम सब्र करते हो तो कारोबार भी बेहतर मिलेगा, और फर्ज करो कि कोई नहीं तुम्हें नफा हुआ तो जन्नत तुम्हारे लिए। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, रिस्क भी अल्लाह सबसे अच्छा देने वाला। तो ये सोचता कि ये रिस्क हाथ से निकल गया तो अगला नहीं आएगा, बेवकूफ़ी की बातें। जो मेरे नसीब का रिस्क है वो कोई लेकर नहीं जा सकता। मैंने आपको पहले भी हदीस सुनाई, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक फसल उगती है, कटती है, बिकती है, घर खरीद कर लाई जाती है, छटती है, पिसती है, उसको आटा गूंदता है, रोटी पकती है, फिर खाने बैठता है, और वो आ जाता है जिसका नाम लिखा होता है, फिर वो खाकर जाता है। लिहाजा असल बात यह है, खाने वाले का नाम लिखा हुआ है। तो जो मेरे नसीब का रिस्क है वो आपको नहीं पहुंचेगा, जो आपके नसीब का रिस्क है वो मुझे नहीं पहुंचेगा। कोई किसी का रिस्क नहीं छीन सकता। और ये सोचना कि अगर मैं डिले हो गया, वैसे काम पर टाइम पर जाना वगैरह और बात है, लेकिन अल्लाह के जिक्र के मुतल्लिक ये ना सोचे, अल्लाह खैर फरमाएगा, वो बेहतरीन रिस्क देने वाला रब है। तो अब आपने अपने कामों के अंदर, अपनी पोस्ट के अंदर, अपनी चीजों के अंदर, इंशाल्लाह मैं इस वीकेंड पर यही काम करूंगी, कुछ हम रिटन पोस्ट बनाएंगे, कुछ हम ओरल जो है लेक्चर्स बनाएंगे, जिनको आपने फिर शेयरिंग पर डालना है इंशाल्लाह। سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। अच्छा।